So hi everyone, this is Mayank Gothari and today we have All India Rank 1 Gaurav Shrawagi with us. So November 2013 में CA final के जो exam हुए थे उनमें इनका rank 1 आया था. All over India he is a ranker and it's a great achievement for every CA student to get a rank. And everybody amongst us knows what is the value of the rank. So we have Gaurav with us. Hi Gaurav. Hello. And today what we are going to do is we are going to ask some question to Gaurav. And जैसे Telegram channel है मेरा जिसमें मैंने काफ़ी सारे बच्चों को पूछा था कि अगर आपको कोई सवाल पूछना है गौरव से अपने प्रिपरेशन से रिलेटेड यू कैन आस्क हिम एंड वी विल आस्क आई एम गोइंग टू आस्क बेसिकली टू गौरव कि आपका क्या व्यू है. सो दीज आर सम क्वेश्चंस दैट आई एम गोइंग टू आस्क टू गौरव एंड गौरव विल हैव टू रिप्लाई ऑनेस्टली फॉर दीज क्वेश्चंस एंड पूरा फ़ायदा उठाइए गौरव के रिप्लाईज का. क्या स्ट्रेटेजी है, क्या गौरव कैसे गौरव ने प्रिपरेशन की थी, कैसे गौरव का हर पॉइंट पे व्यू है, मतलब व्हाट इज़ बेसिकली थिंकिंग. आई थिंक आप भी अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो बेसिकली पर्पज़ यही है कि आप चाहते ये हैं समझना कि कैसे रैंकर्स सोचते हैं किसी चीज़ को लेके, एक क्वेश्चन को लेके कैसे दूसरे लोग सोचते हैं, कैसे रैंकर सोचते हैं. सो आइए स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट क्वेश्चन टू अस. अच्छा पहला क्वेश्चन पूछा है जुगनू ने एंड ही इज़ फ्रॉम हैदराबाद. What he is asking is, he has written first group in May 2018, okay. Okay? But mostly I will not clear. मतलब उनको काफी ये लग रहा है कि वो clear नहीं हो पाएंगे. Okay. हो पाएंगे. Can I go for both or just need to revise first group? See, ideally you should go for both the groups. Okay. That's the advice which I give to each and every CA student. Both the groups. But since she has appeared for, I think, group one. Group one, yeah, yeah. She or he, my Jugnu is he, yeah. I think, yeah. So he has appeared for group one in May 18, yeah. Okay, so I think she should focus on both the groups now because she's right. Done with group one mostly. Right, she right. She should focus on second group also and she should go for both the groups. Gaurav, jaise, if I will say like June is almost over, okay, yes. It's 30 June. So July, August, September, October, 4 months are only left. So what do you think? 4 months should be enough for group two. Group because two, both the groups or group two only? Both the groups. Because the groups. She's on, yeah. She's hands-on on group one. Right. Because she just gave the exam. Okay. She should go for both the groups. That's nice. So I'm going to ask the next question. What was your preparation strategy and timetable in the last 4 months? Exactly 4 months hi baki hai abhi bhi. And how did you manage to retain the focus throughout the period? This is asked by the Akshat Junjunwala from Mumbai. So major question main isme se jo aap main khud aapko puchna chahunga wo ye hai ki aap kaise focus rakh pate the, like ye pure 4 mahine mein aap na concentration bitha ke rakhna ki padhai pe distract nahi hona. What was the basic thing? See, two things are very important. First of all, ki aapka jo 8 subjects rehte hain, you should have equal weightage on all the 8 subjects. You cannot just give favor to one subject and, you know, ignore another subject. Right. Because all 8 subjects carry 100 marks each. Right. So that was the first target in my mind that I want to cover all the 8 subjects. All the 8 subjects. Now coming to concentration level. Right. Main kya karta tha? After every 1.5 hour or 2 hours, I used to change the subject. Okay. After every 1.5 or 2 hours. 2 hours. Okay. Like nice. डेढ़ या दो घंटे बाद. पूरे दिन भर के strategy. Yes. तो उससे क्या होता था? 8 subjects. दो घंटा. सो आई एंड अप स्टडिंग 14 टू 16 आवर्स एवरी डे. तो आप 8 सब्जेक्ट रोज पढ़ते थे? यस. एंड आई नेवर फेल्ट बोर्ड की बिकॉज उसे बोर आफ्टर एवरी 2 hours आई एम चेंजिंग द सब्जेक्ट बिकॉज ह्यूमन साइकोलॉजी क्या है. ह्यूमन साइकोलॉजी. या राइट. आप बोर हो जाओगे आप अकाउंट दिन भर पढ़ोगे तो. Exactly. Just keep shuffling the subjects after 2 hours. Mm-hmm. If you want मतलब to, this is like playing with our own mind. Own mind, yeah. कि जहाँ bore होने लग गया अपने change कर दिया. So if that is too much, what you can do? You can do group one on Monday, okay. Group two on Tuesday, then again group चारों one. Paper दिन भर. Yeah. Because see, 8 subjects are equally important. That's nice. The point, yeah. Nice. Right. Got it. And the next question is how to prepare for law. This is asked by Shubham Shah from Mumbai. See, law subject. I should read like basically. I think that person wants to ask you how to prepare for theory subject. Theory subject, sir. Yeah. So, see, answer is very simple. What I used to do, I used to read theory subjects like a newspaper. Newspaper. Because see, CA final mein the problem is it's very bulky. Right. So, you can't afford to spend 15 minutes on one page. Right. So, just read like a newspaper and just padhte jao. Pehle revision mein kuch yaad nahi rahega. Second mein thoda bahut yaad rahega. Third mein you will start recollecting all the things. Mm-hmm. So read like a newspaper. Don't spend 20 minutes on one page. Right. And so one personal question that I want to ask you, Gaurav, theory subject mein, ki minimum kitne revision honi chahiye? Minimum 3 revisions. Minimum. Sirf maine 2 hi baar padha hai theory subject ko. So see, aise case mein mere, mai ko, matlab aapko kya lagta hai ki sahi hai, galat hai?
See, it all depends on your like preparation, how you prepared. So in my technique, three revisions are must if you're reading like a newspaper. But if you are focusing on one page, like 5-10 minutes, then two revisions are sufficient. Right. So I would also like to add one thing in that when I was also preparing for CA final exam, I did the same thing. मेको भी यही चीज़ पता था कि थ्योरी सब्जेक्ट एक या दो बार पढ़ने से नहीं होगा. फर्स्ट टाइम तो आप पूरा गो थ्रू कर लोगे लेकिन आपके सर के ऊपर से चला जाएगा, आपको ऐसा लगेगा. जब आप थर्ड रिविजन पे पहुंचोगे आई थिंक तब आपको चीज़ें समझना शुरू हो जाएगी. सो 3 and 4 रिविजन्स आर आई थिंक मिनिमम दैट शुड बी देयर फॉर थ्योरी सब्जेक्ट. दैट्स नाइस. थैंक्स गौरव फॉर आंसरिंग दिस. नेक्स्ट क्वेश्चन इज What was your motivation and how did you keep yourself always motivated? Naushin Mardhani from Mumbai. So see, if you want to, so I always give an example that there are two types of motivation. One is external, one is internal. Right. External motivation will not last long. You will come back to your own routine. Right. So there has to be an internal motivation. And internal motivation was, you know, I had to prove a point to myself because, you know, I wanted to become an engineer. Right. Which I couldn't do. And okay. Then I moved to CA. And then people were saying, yaar, ye engineer nahi kar paaya, toh CA kya kar paayega? Right. So I had a point to prove to myself, not to anyone else. Samajh gaya. And that was the internal motivation. Okay, right. And that dream was there to secure rank one because, you know, rank one is very special. And so Pawan Sarda is my idol. And he's all India rank 2. Right. He's also from Nagpur. And if I want to beat him, then there is only one slot left. So honestly, you know, that was one of the inspirations. right. And adding to this point also, I secured All India 47th rank in May 2012. And at that point also, Pawan Sarda was my idol. Yes. So मैंने उनके इंटरव्यूज काफ़ी पढ़े थे सी ए क्लब इंडिया में और ये वो सब. उससे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हुआ था और काफ़ी सारी टेक्निक्स पता चलती है उससे. सो इट एडेड टू माई रैंक ऑल्सो आई कैन से दैट. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन दैट ही इज आस्किंग दैट अगेन आई वॉज अबाउट टू आस्क यू डू अचीविंग अ रैंक रियली मैटर्स. एंड दिस इज आस्क्ड बाय विपुल फ्रॉम मोहाली. सो टू बी वेरी ऑनेस्ट लाइक रैंक गिव्स यू लेवरेज at the entry level, but thereafter, you know, it all depends on your performance. So if you're going for a job, rank will have a leverage. But I'd be lying if I say I didn't have leverage. Right. But after a point of time, it all depends on your performance. Yes. मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि जैसे रैंक आया तो मेरे को स्टार्टिंग में जॉब मिलने में आसानी हो जाएगी एज कम्पेयर टू अदर पीपल. बट एक बार जॉब मिल गई तो आई विल हैव टू शो द परफॉर्मेंस आल्सो. ऐसा नहीं होना चाहिए कि जॉब तो मिल गई रैंक के भरोसे लेकिन फिर आता कुछ नहीं तो और नहीं. देन यू हैव एक्स्ट्रा प्रेशर इफ यू आर रैंक होल्डर ना. आई मीन इफ यू कमिट अ सिली मिस्टेक देन इट इज नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू. मतलब अगर आप नॉर्मल चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो फिर ठीक है एक बार, लेकिन अगर आप रैंकर है तो आपसे वो मिस्टेक भी एक्सपेक्ट नहीं होता. सो प्रेशर बिल्डअप हो जाता है. राइट. अच्छा द नेक्स्ट क्वेश्चन विल स्किप इट बिकॉज इट इज रिलेटेड टू रिवाइज थ्योरी सब्जेक्ट्स. क्या गौरव भाई ने रैंक 1 लाना है ये सोच के पढ़ाई की थी? दिस इज आस्क्ड बाय आशु लुहाना फ्रॉम अहमदाबाद. एज आई मेंशन यस, मेरा एक सपना था रैंक 1 का. एंड सी आई प्रिपेयर्ड विद एन ऑब्जेक्टिव टू सिक्योर रैंक 1. बट देन आई वाज नेवर अंडर प्रेशर कि नहीं आया तो क्या हुआ. आई वांटेड टू गिव माय बेस्ट बिकॉज देयर शुड नॉट बी एनी रिग्रेट इन लाइफ कि आई डिडंट ट्राई फॉर इट. अच्छा गॉट इट. दैट वाज द फिलॉसफी. ओके सो आपने दिमाग में रखा था रैंक. इट वाज देयर इन माय माइंड. यस राइट. कैन आईडीटी एंड इसका ओल्ड सिलेबस बेसिकली कैन बी सेल्फ प्रिपेयर्ड बाय अस दिव्यांग फ्रॉम दिल्ली? नो आई डोंट थिंक सो. मतलब यू थिंक दैट फॉर आईडीटी एंड इसका वी शुड जॉइन क्लासेस. यस. व्हाट बेसिकली द रीजन दैट यू फील? बिकॉज़ इसका इज वेरी टेक्निकल एंड इट्स नॉट आवर कप ऑफ टी ऑनेस्टली. राइट. इट्स टोटली डिफरेंट फील्ड. सो इफ यू हैव एन एक्सपर्ट नॉलेज इन दैट फील्ड गाइडिंग अस दैट वुड बी हेल्पफुल. एंड व्हाट अबाउट फॉर आईडीटी? सी आईडीटी में द प्रॉब्लम इज देयर आर सो मेनी चेंजेस हैपनिंग. राइट. इट्स नॉट लाइक स्टेबल सब्जेक्ट. Okay. तो मैं बोलूंगा कि जॉइन अ क्लास, इट विल बी हेल्पफुल. एंड सिंस जीएसटी इज देयर, इट्स टोटली न्यू. तो अब तो ज्यादा हो गया होगा. आपने टाइम पे इतना ज्यादा नहीं इतना साइज वगैरह सेटल थे थोड़ा. अच्छा एक कल्पेश भानुशाली, यू हैव आस्क्ड लॉट ऑफ क्वेश्चंस इन योर क्वेरी सो द फीड दैट आई हैव रिसीव्ड. सो आई एम स्किपिंग दैट क्वेश्चन बिकॉज इट इज गोइंग टू टेक लॉट ऑफ टाइम. क्या वो टेस्ट देते थे? दिस इज आस्क्ड बाय आशु लुहाना अगेन इन अहमदाबाद. मॉक टेस्ट. आई डिड गिव मॉक टेस्ट. या सो सी What is object? The strategy? मतलब कब देना चाहिए और कितने papers देना चाहिए? 1 month before exam and you should go for all the papers. So suppose you are going for both the groups. Okay. And I think you should give mock test of both the groups. That will give you blueprint कि चलो this is my weakness, this is my strength. और आपको एक महीने पहले पता चल जाता है. But अच्छा मैं student के point of view से बताता हूँ क्या होता है. I agree with your point also and I will be on the same side. But अब student के angle से मैं बताऊँ ना तो students क्यों नहीं दे पाते या क्यों नहीं देते?
क्योंकि ऑलमोस्ट 80% हम लोगों की पढ़ाई ऐसी होती है कि कंप्लीट नहीं हुई, ऐसा हमको लगता है. आईटी का मेरे को लगता है 90%. आई थिंक आपको भी ऐसा लगता था कि यार मेरा भी अभी भी कुछ ना कुछ तो बाकी है आखिरी तक, ठीक है. सो एक वो फील रहता है अंदर में कि मेरी कंप्लीट पढ़ाई नहीं हुई तो मैं टेस्ट नहीं देता, अभी टेस्ट दूंगा खराब आएगा तो मैं डीमोटिवेट हो जाऊंगा. दैट इज नेगेटिव थिंकिंग ऑल द वे. सो हाउ टू टैकल दैट थिंग, मतलब व्हाट इज द, इज दिस अ मिथ दैट कि मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हुई है तो मैं नहीं देता टेस्ट. सी ऑनेस्टली, जब मेरा मेन एग्जाम था तभी मुझे ऐसा लगा था कि यार पढ़ाई नहीं हुई है, बट समडे यू हैव टू फेस द एग्जाम, राइट. There has to be a timeline. Right. So consider that as a timeline and just go for it. Just go. Don't go it. With the results. But fail हुए तो भी चलता, but दे दो एक बार, दे दो. At least face तो करो. आपको कभी ऐसा लगेगा नहीं मेरी पढ़ाई पूरी हो गई है, कभी भी नहीं लगेगा. That's what I feel. मतलब हाँ, same thing I used to feel कि आज मतलब कभी ऐसा नहीं होगा कि मेरी पढ़ाई पूरी हो गई. Time कभी आएगा नहीं ऐसा. Great, great, great. So instead of avoiding that situation, you are saying that we should face it. Yeah. Take it positively. Whatever is the result, हाँ. आएगा तो भी आएगा, result देखा जाएगा. Yes, yes. Good. Okay, let's see. Let's move on to the next question. How to deal with workplace stress? Matlab basically, I think articleship that he's asking. And study efficiently at that time. As well, how to maintain the excitement in studies, even at low phases, like not feeling like studies. Abhishek Panigal from Mumbai. Basically, he wants to ask ki, होता है जैसे अपन आर्टिकलशिप में जाते हैं, कहीं बार वहां पे काम अच्छा नहीं हुआ या कहीं दोस्तों के साथ झगड़ा हुआ, कहीं मैं लो फील कर रहा हूं आज मेरा दिन में, मैं लो फील कर रहा हूं, अब कैसे मोटिवेटेड हूं? सो सी, व्हेनेवर यू फील लो ना, गो फॉर योर फेवरेट सब्जेक्ट. फेवरेट सब्जेक्ट या सो सपोज आपका शेड्यूल में था कि आई वांट टू रीड लॉ टुडे, बट लॉ इज बोरिंग और आज मेरा मूड ऑफ है, बट आई लव अकाउंट्स. हां, गो फॉर द फेवरेट सब्जेक्ट. ओके, सो गो फॉर द फेवरेट सब्जेक्ट. दैट इज द बेस्ट एडवाइस. डोंट वेस्ट दैट डे कि आज मेरा मूड ऑफ है तो मैं पढ़ाई नहीं करूंगा. डोंट डू दैट. कोई इजी चीज पकड़ लो, या आपका जो आपने जैसे बोल रहे हो कि फेवरेट सब्जेक्ट बोला, आई थिंक दैट्स इट. दैट इज एक्चुअली अ गुड आंसर टू इट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ यू यूज्ड टू डू राइटिंग प्रैक्टिस, डज प्रॉपर प्रेजेंटेशन मैटर इन एग्जाम. राजन फ्रॉम थाने. सो सी, आई शुड डू राइटिंग प्रैक्टिस फॉर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स एज इन अकाउंट्स, कॉस्टिंग एंड to some extent tax also. Okay. Direct tax. Right. And writing practice is must. Must. हाँ, if for say accounts, if you are just doing an audit, you ऊपर से कर रहे हो, आपको उतना grip नहीं आएगा. तो writing. You have to do it on your own. Theory subject मान लो. Theory में तो not possible. Not possible. Not possible. कुछ भी थोड़ा बहुत जैसा आपको लगता है तो मतलब theory में फिर आप कैसे पढ़ते थे? Like writing practice नहीं तो exactly बता सकते हो? जैसे मैं to the point आके बोलता हूँ, आपके पास मैं book रखी है. A very famous book for law, I think, is Monish Bhandari in the entire country. I referred that also. अब मेरे पास में वो book रखी है, बहुत मोटी book थी. अब मैं उसको कैसे पढ़ते जाऊँ, जैसे आपने newspaper की तरह कहा, या कुछ लिखना भी हो. So what I used to do, मैं पढ़ते वक्त ना, I used to highlight the important para. हाँ, right. कि दिस इज टफ, दिस आई एम नॉट एबल टू रिकलेक्ट. राइट. तो उसको आप पढ़ लो, देन एग्जाम के एक दिन पहले जस्ट फोकस ऑन दैट हाइलाइटेड पार्ट. ओके. सो आई डिडंट प्रिपेयर एनी हैंड नोट्स. मतलब बहुत से लोग हैंड नोट्स बनाते हैं. बनाते हैं. I didn't waste my time because I thought कि लेट्स हाइलाइट द रिलेवेंट पार्ट ना. हाइलाइट द रिलेवेंट पार्ट. दैट इज एज गुड एज हैंड नोट्स. मैं कोई एक चीज और पूछनी थी आपको, पर्सनल थिंग इज कि कोई भी सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स नहीं थे आपके? एक्सेप्ट कॉस्टिंग एंड SFM, वो भी सिर्फ फार्मूला, लाइक फार्मूलाज एंड कॉस्टिंग उसके आपने बनाए थे, उसके बाद आपके? नो. अच्छा, दूसरा क्वेश्चन मेरा ये स्पेसिफिकली कि एक सब्जेक्ट के लिए एक ऑथर को रेफर करना चाहिए या दो तीन? रेफर ओनली वन बुक. रेफर ओनली वन बुक, सो इट विल बी टोटल हॉजपॉज. व्हाट अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ प्रैक्टिस मैनुअल एंड स्टडी मटेरियल? सो सी, विद ड्यू रिगार्ड्स टू ऑल द प्रैक्टिस मैनुअल एंड यू नो RPTs, बट नाउअडेज नोट्स आर सो कॉम्प्रिहेंसिव. राइट. All these faculties put so many efforts, like they will go through practice manual, study material, right. RTPs, and then they will prepare notes, which is a comprehensive. So I think that is sufficient. And see, the point is you should focus on basics. Just because you have solved 100 questions, that doesn't mean your basics are clear. Right. ICA may come up with 101 one more question. Yeah. And then aapko basics clear hi nahi hai. Right. Wo clear nahi kar paunga wo. Exactly, and that is what I want to tell you that कोई भी subject हो, whether it is SFM, costing या accounts, जैसे questions की बात अगर मैं करूँ, number of questions की, तो don't think कि अगर इस book में 500 question है तो ये book अच्छी होगी, या उसमें 200 question है तो practice manual में question कम है तो practice manual पूरी होगी. But that doesn't matter. The number of question doesn't matter. The quality of question, quality. I think matter. अगर वो 300 question में concepts सारे cover है तो you can cover it up. Definitely. So you should focus on concepts, basically. Concepts, yes. Right, nice. उदय ने कुछ पूछा है लेकिन कुछ वर्ड्स मिसिंग है तो मैं समझ नहीं पा रहा उनकी क्वेरी का. आई विल जस्ट स्किप इट. हाउ मेनी आवर्स डिड यू स्टडी एंड फॉर हाउ मेनी मंथ्स? शुभम फ्रॉम नागपुर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, डोंट काउंट योर स्टडीज इन नंबर ऑफ आवर्स. इट्स अ बिग मिथ कि मैं 16 घंटे पढ़ रहा हूं तो ध्यान कहीं और है 16 घंटे में. तो
So look at the number of questions which you solved. Quality basically. Quality of kitna cover numbers pe nahi aana chahiye. But if in terms of quantum, I would say 10 to 12 hours ka thorough study with full concentration. But concentration. But agar aapke paas kuch hai nahi, like if you have one full day, like exam leaves hai, so 10 to 12 hours are sufficient. But again, don't count your studies in number of hours. Numbers. But this is just a suggestion. Yeah. But it should not be. See, what I always suggest that you should have sound sleep of 6 to 7 hours. And then whatever time you have, should study. Nice. Good. Again, there are some repeated questions, so I'm skipping it. Did you use instrumental music to calm or distress yourself? Or what was your method to distress yourself? This is by Pratik Y from Kolkata. So see, I'm a big fan of Bollywood music. So whenever I used to do accounts and costing, headphones were always on. Achha, matlab aap padhte-padhte gaane sun rahe? Padhte-padhte gaane, yes. पढ़ाई भी है और गाने भी सुन रहे, मतलब पढ़ाई के बाद बोल रहे हो, एक घंटे बाद पढ़ते हो साथ साथ में. So during exam time I used to miss my headphones की ICH should allow these headphones also. अच्छा, मतलब ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ, and this is quite surprising for me. मतलब concentration बैठ जाता है. Even during office hours I keep my headphones on. So two things happen, no one will distract you. You are like. अच्छा, एक secret question मैं पूछना चाहता हूँ आपको, maybe it will reveal something. Articleship में जो office hours होते थे उसमें भी आप पढ़ते थे कहीं? कि काम में पूरा 100%. See, I was very sorted कि मुझे 10 से 6 काम करना है, then I'll not do any office hours. अगर कुछ है फायर पे, I'll do that, but then I'll prefer studies after 6:30-6. Because you have to keep a balance between your articleship and studies. Right, I'm not saying you should go for dummy articleship. No, obviously. Not saying that. Right. But there has to be a balance. Balance between. दोनों में से कोई भी एक साइड में नहीं चुप. एक साइड में नहीं चुपना चाहिए. एकदम काम ही कर लिया फिर ये रह गया. So I never studied during articleship days. अगर लेकिन कुछ काम ही नहीं है. Right. Then you can study. Then why you're wasting your office hours also. Right. अच्छा, मैं मेरे साथ बताता हूँ क्या होता था. जैसे मेरे पास में ज्यादा अगर काम नहीं रहता था ना, तो आई यूज टू, मतलब मेरे दिमाग में रहता था, क्योंकि मेरे पास घर में टाइम कब मिलता था, तो ऑफिस आवर्स में कहीं ना कहीं मैं 10-15 मिनट निकाल लेता था. जैसे IDTE की कोई भी बुक जो प्रैक्टिस के लिए रहती है अपने ऑफिस में, उन्हीं को उठा के पढ़ने लग गया, या तो 10-15 मिनट निकाल के एक हाथ पेज कंप्लीट कर लेता था. इट यूज टू गिव मी अ सैटिस्फैक्शन कि कुछ तो पढ़ा ऑफिस आवर्स में, मैं पढ़ता था. एक चीज़ है. दूसरी चीज़ क्या होती थी, क्योंकि ऑफिस में कई बार ज्यादा काम हो जाता था, तो बहुत सारा टाइम चल जाता, तो आपका प्लान जो रहता ना गड़बड़ा जाता. तो उसके बाद मैंने एक बार क्या किया था, थोड़ा सा मेरे को ऑफिस में झूठ बोलना पड़ता था कि सर अभी मैं बहुत काम कर लिया, अभी मेरे को क्लासेस करने जाने दो. तो एक आध महीने की मैंने एक्स्ट्रा छुट्टी ले ली थी. Okay. तो सर ने भी दे दी, रीजन बीइंग कि भैया बंदे ने काम भी किया है, तो सर ने छुट्टी दे दी. बट उस केस में मैं गया नहीं क्लासेस करने कहीं दूसरे सिटी में, मैंने नागपुर में घर में बैठ के पढ़ाई की थी. तो वुड यू सजेस्ट दैट डूइंग दैट, बट दिस इज आई थिंक रॉन्ग ऑल्सो. बट स्टडी, क्योंकि क्या है ना, जैसे आपने वो बोला, वो मेंटेन करना पड़ेगा आपको, मेंटेन करना पड़ेगा. तो कहीं अगर काम ज्यादा हो गया तो मेरे को कहीं पढ़ाई ज्यादा करनी पड़ेगी. सी ऑनेस्टली, ऐसा नहीं होगा कि ऑफिस में आपको हमेशा काम रहेगा. राइट. देयर हैज टू बी, देयर विल बी सम स्लैक टाइम कि आपके पास ना है. हां हां, तो चलते हैं. गुड. बट अच्छा गौरव, मैं आपको एक चीज बताता हूँ. व्हाट आई वांट टू आस्क यू इज, सो व्हाट आई वांट टू आस्क यू इज कि जैसे आर्टिकलशिप एक साइड है और पढ़ाई एक साइड है, प्रॉब्लम क्या है, स्टूडेंट नहीं चाहता कि दोनों में से कोई एक चूज़ करे, लेकिन कई बार सिचुएशन ऐसी आती है कि या तो काम ज़्यादा हो गया तो अब मैं काम कम करूँ, या फिर पढ़ाई. तो मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप 50-50 रेट करो दोनों को, बट अगर कोई एक चूज़ करना रहा, मतलब अगर 51-49 होना रहा किसी को भी, तो 51 क्या होना चाहिए? ड्यूरिंग द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर और मार्च, देयर विल बी टू मच प्रेशर इन ऑफिस. राइट. दैट इज फाइन. That is fine. Be mature enough कि पता है कि ये इसमें काम रहने वाला है. Right. So that should be fine. But अगर if it is happening every day, then I think you should talk to your principal and get it sorted. Because personally, what I feel is articleship is necessary. Yes. It is. Definitely. It is important for the practice and all that thing. But I have seen a lot of people कि काम इतना ज़्यादा उन्होंने सर पे ले लिया या दिल पे ले लिया बोलो, उसकी वजह से उन्होंने कभी पढ़ाई की नहीं. और उनकी वजह से क्या हुआ ना, उनके 6-6 महीने बर्बाद हो गए, और 4 साल आपको सिर्फ सीए फाइनल क्लियर होने में लग गए. और अब उनकी सिचुएशन ऐसी है कि क्योंकि वो सीए फाइनल लेट क्लियर हुए 4 इसके बाद में, और उनमें कॉन्फिडेंस थोड़ा कम लगा, उनके ही साथ वाले जो थे वो निकल गए कहीं और, दूसरे सिटी में रैंक आ गया, कहीं और दूसरे सिटी में शिफ्ट हो गए. दे आर गेटिंग गुड पैकेज एंड ऑल दैट, एंड दे आर स्टिल वर्किंग आफ्टर बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट इन द सेम ऑफिस आर्टिकलशिप में, एंड विद अ लो पैकेज.
सो दैट इज वन थिंग आई फेल्ट कि काम ज्यादा लेने की वजह से आपको वो चीज नुकसान हो. यू हैव टू मेंटेन द बैलेंस. यू हैव टू मेंटेन द बैलेंस. यू हैव टू सिक्योर द डिग्री आल्सो. सीए डिग्री है आपको काम आता है बट डिग्री नहीं है तो सी एज यू मेंशन नहीं रहेगा. हां काम मैं वही कर रहा हूं. काम वही एग्जैक्टली वही होता है जो इसमें फाइनल में थे और आर्टिकल शिप में थे. दैट इज द ट्रुथ. अभी आपको डिग्री तो चाहिए. एग्जैक्टली. कहीं ना कहीं अच्छा मेरे को ये लगता है सही है गलत है बस ये बताना. जैसे 3 साल की आर्टिकलशिप है तो मेरे को लगता है कि स्टार्टिंग के 1.5-1.5 साल आप ज्यादा काम पे फोकस करो बट 1.5 साल के बाद में धीरे धीरे आप काम को एक लेवल पे रख लो बाद में पढ़ाई पे ज्यादा फोकस करो. आई वोंट अग्री विद इट बिकॉज देन प्रिंसिपल सी आपके जो सेकंड एंड थर्ड ईयर में यू हैव टू टेक रिस्पांसिबिलिटी मोर रिस्पांसिबिलिटी राइट बिकॉज नाउ यू आर सीनियर इनफ सो यू कैन जस्ट पास ऑन एवरीथिंग टू योर जूनियर. सो खुद भी करना पड़ेगा. मैं बट ज्यादा रिस्पांसिबिलिटी आई गया. हां देन कीप अ बैलेंस लाइक स्टार्टिंग से बैलेंस रखो. स्टार्टिंग से ही पढ़ाई करो. खत्म कहानी. खत्म कहानी. अरे सबसे बेस्ट हो जाएगा ये तो. चलो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. इज इट अप्रोप्रिएट टू फोकस मोर ऑन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स रादर देन थ्योरी सब्जेक्ट्स. ऑल्सो हाउ मच टाइम इज इट सफिशिएंट टू स्पेंड फॉर ऑडिट. अनुराग उपल फ्रॉम भरूच. सिंपल प्रिंसिपल फोकस ऑन ऑल दैट सब्जेक्ट्स इक्वली. जो आपने स्टार्टिंग में सिंपल एज दैट. अकाउंट्स को भी 100 मार्क है इसका को भी 100 मार्क है. राइट. सो व्हाई शुड वी डिफरेंशिएट. एक इसमें क्यों डिफरेंशिएट करना. राइट राइट राइट. Studied all the topic in all the subjects or leave some topics. मतलब left some topics. Ranjit Sharma from Ahmedabad. Don't go for cherry picking. I'm telling you. No, अपना लाइफ इतना खराब रहता है ना. जो छोड़ा वही आएगा. वही आता है. And see, my point is, चलो ठीक है. Few chapters are tough ना. Don't leave it blank completely. कुछ तो पढ़ के जाओ. कुछ तो पढ़ के. ताकि आपको एग्जाम में कुछ तो लिख पाओगे आप. एक बार का. हाँ. भले ही आए ना आए समझ में लेकिन go through it. And you will have that confidence कि यार मैंने कुछ तो पढ़ा है. अच्छा. इफ यू गो विद कि मैंने पढ़ा ही नहीं है कुछ दिन नहीं पढ़ा है तो कॉन्फिडेंस लेवल भी वेरी लो. लो वहाँ देखा ही नहीं. और देखा ही नहीं. आ गया ना फिर वो माइंड वही चीज बोलता है यही चाहेगा. हाँ. यही चाहेगा. और एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ गया ना उसमें क्या होता है फिर देन पूरा ही डाउन हो जाता है. फिर बाकी जो आता रहता है वो भी चले जाता है. अच्छा. आई एम टेकिंग सीए फाइनल कोचिंग. इन बिगिनिंग 3 सब्जेक्ट्स आई हैड अटेंडेड क्लासेस जस्ट नॉट बीन एबल टू प्रॉपरली डू होमवर्क एट ऑल. ओके. I am aiming rank. How can I still get it? Gaurav Jindal from Patiala. So he has done coaching for the first 3 subjects. I think accounts, SFM, and I think audit. If it is like that, otherwise it might be costing. Okay. तो उनका ये बोलना है कि वो homework time पे नहीं कर पाते थे. और अब क्या रैंक लाना पॉसिबल है क्या. सो ये क्वेश्चन थोड़ा इट इज पॉसिबल बट ही विल हैव टू पुट सम एक्स्ट्रा एफर्ट्स बिकॉज़ ही विल बी एबल टू रिकॉल ईच एंड एवरीथिंग व्हिच वाज टॉट ड्यूरिंग द कोचिंग क्लासेस. बट ठीक है. यू कैन सिक्योर अ रैंक. अच्छा. एक और चीज जो मैं पूछना चाहता हूँ कि कई बार ये होता है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के साथ में होता है कि क्लासेस जैसे मैंने स्टार्टिंग में लगा ली क्लासेस लगाने के बाद मैं क्लासेस मिस कर देता हूँ. कई बार आर्टिकलशिप की वजह से हो जाता है. कई बार मेरा भी मन नहीं करता सुबह उठने का या शाम को जाने का. कुछ क्लासेस मिस हो जाती है. और कई बार ऐसा होता है कि जो क्लास में मैं नहीं गया उसी क्लास में कोई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़ाया जाता है जो आगे काम आता है. लिंक रहता है. और वो फिर जब मैं क्लास जाता भी हूँ तो एक तरह से वो ना जाने के बराबर है. अब क्लास पूरी खत्म हो गई. अब मेरे को ऐसी फील आती है कि क्लास तो मैंने कर ली रोते रुलाते कैसे भी लेकिन मेरे को आता कुछ भी. सो यू अब मेरे को प्रिपेयर करना एग्जाम के लिए तो मैं कैसे करूँगा. कोई तो फ्रेंड होगा जिसने पूरी क्लासेस की. राइट. सेट विद हिम और हर एंड गेट इट डन. हेल्प लेना चाहिए. हेल्प लो यार. बट होता ये है कि ईगो बीच में आ जाता है अपना कई बार. तो मैं हेल्प मांगता ही नहीं हूँ किसी से स्टूडेंट से या मेरे इससे दोस्त से. मैं तो मैं नहीं चाहता कि मेरे दोस्त के सामने मैं नीचे लगूँ. सी अगर आपने ईगो है तो आप जिंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे. राइट. तो ईगो नहीं रखना चाहिए. ईगो कहीं भी मत रखो. ईगो कहीं भी नहीं. तो यू शुड सीक हेल्प फ्रॉम पीपल. तो जिस दिन ईगो आ गया आप कुछ नहीं कर पाओगे. चलो लेट्स मूव. डू यू बिलीव इन गॉड. इफ यस वेदर यू प्रे डेली टू गॉड ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन. सूर्य नारायण बोइना फ्रॉम पारा लाखे मुंडी. आई डोंट बिलीव इन गॉड ऑनेस्टली बट आई बिलीव इन माय हार्ड वर्क. राइट. दिस इज समथिंग ग्रेट वी आर लिसनिंग फ्रॉम गौरव. सो व्हाट इज बेसिकली द थिंकिंग रिलेटेड टू प्रेयर्स एंड गॉड. सी व्हाट आई फील कि इफ यू आर गिविंग योर बेस्ट इफ यू आर डूइंग योर जॉब ऑनेस्टली God is taking care of you. Everything. Yeah, yeah. If you're not lying or झूठ नहीं बोल रहे किसी से, ईमानदार हो. Right. God is with you. Okay, I will tell you a classic example. One of my friend is there. An old friend. What happens every on the results of every exam? What used to happen is he used to believe in God. He is still believing in God. And वो क्या करते हैं? Result के दिन पे बाकी टाइम तो कुछ होना हो ठीक है बट रिजल्ट के टाइम पे ऐसा होता है कि मंदिर जाएंगे. मंदिर में जाके पूरा प्रॉपर टीका वगैरह लेके आएंगे और फिर आने के बाद में रिजल्ट देखते हैं. एंड देन ही ऑलवेज दिस हैज हैपेंड दैट उनका रिजल्ट नेगेटिव आया. देन फॉर दैट डोंट ब्लेम गॉड. डोंट ब्लेम गॉड. राइट.
नहीं, बिकॉज मैंने उनसे ये भी सुना है उसके बाद में, जैसे आपने ये कहा कि भगवान मेरे साथ ही बुरा करता है, दिस इज रॉन्ग अप्रोच. राइट, टोटली. सो यू शुड नॉट बिलीव. अच्छा, मैं मेरा भी इनके साथ में ऐड करना चाहता हूँ कि मेरा भी बिलीफ है गॉड में, बट 90% आप बोलोगे ना तो आई डोंट आस्क एनीथिंग फ्रॉम गॉड और ब्लेम एनीथिंग फॉर गॉड. सो वट एवर इज हैपनिंग आई नो इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ मी एंड इफ आई वॉन्ट टू डू इट करेक्ट आई विल हैव टू पुट एफर्ट्स. अच्छा, क्या होता है पता है, आई थिंक सो दैट माइट बी हैपनिंग विथ यू. अगर मैं गॉड से थोड़ा सा वो डिस्टेंस मेंटेन करूँ ना इन सब चीजों में, तो मेरे को लगता है कि आई एम द ओनली वन टू डू एनीथिंग, आई एम द रिस्पॉन्सिबल पर्सन. तो मेरे अंदर से एफर्ट्स आ जाते हैं क्योंकि मेरे को पता है मेरे को ही करना है, कोई करने वाला है ही नहीं, कोई करने वाला है. अगर गॉड को रखाना साइड में तो ऐसा लगता है कि भगवान करेगा कुछ ना, है भगवान है सर पे तो कुछ करेगा, जबकि वो होता कुछ भी नहीं. दैट्स नाइस. Nowadays, lot of information is spread online. How is it possible that we keep our mobile switch off for the next 5 months, even if we want to? Suhani Agrawal from Guwahati. So see, just if you can just shut down this WhatsApp, Facebook for right. 1 or 2 years, na, life will continue. Life, kuch ho nahi jayega life. Life not stop. पहले भी चल रही थी, अभी भी चलेंगी. मैं तो काफी सारे लोगों को ये बताता हूँ कि व्हाट्सएप अगर आप बंद कर दो, इंस्टाग्राम बंद कर दो, फेसबुक बंद कर दो 4 महीने के लिए जो एग्जाम के हैं, 4 महीने बाद अगर आप ओपन करके देखोगे तो इंडिया का नाम चेंज नहीं हो जाएगा, बिल्डिंग्स चेंज नहीं हो जाएगी, आपके शहर का नाम चेंज नहीं हो जाएगा. तो इतना बड़ा कुछ होने वाला नहीं है. अच्छा, क्या होता है मैं बताता हूँ. आई थिंक आप लोगों के भी दिमाग में ये चीज रहती होगी, बंद क्यों नहीं कर पाते पता है अपन, क्योंकि अपन को लगता है कि समथिंग इंपॉर्टेंट कुछ जो है वो मिस हो जाएगा. तो लेकिन मैंने देखा है वो चीज़, मेरे साथ में भी मैंने 3 महीने बंद करके देखा, 3 महीने बाद चालू कर रहा हूँ तो इतना बड़ा कुछ भी फर्क, कुछ फर्क पड़ा ही नहीं. इनफैक्ट 3 महीने में मैंने खुद को ज्यादा जाना इंस्टेड ऑफ द वर्ल्ड. तो आई थिंक दैट एड्स वैल्यू. यस यस, नाइस. नाउ वी आर मूविंग. So let's complete finish it with 1 or 2 question maximum. Sure. Okay. अच्छा, काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके रिपीट आ रहे हैं, तो जिनके नाम मैंने नहीं लिए होंगे उनके क्वेश्चंस के आंसर आई थिंक पहले भी ले चुके अपन. सो डोंट फील बैड दैट इफ आई एम नॉट आस्किंग योर क्वेश्चन, एंड वी हैव अ टाइम कंस्टेंट ऑल्सो बोथ ऑफ अस. From where to start after exams? Gitika Arora from Delhi. After exams. After exams. So you're not confident that. Acha. Iska matlab, yeah, obviously. It is of the same meaning. So see, if you're confident, then you will chill after exams. Like, right. Spend some time with your family and friends. I'm confident. If you're not confident, then I would say take a break of 2-3 weeks. 2-3 weeks. And after that, you start. Let the time pass and then come back to studies. Right, right. Immediately to nahi karna chahiye, thoda sa zyada hi I think wo wrong hai. Last question that I'm asking you is what is the correct approach of making short notes in theory subjects like law and audit? Arpan Banore, Nagpur. So I think I mentioned earlier ki I never prepared hand notes. I just highlighted relevant part and prepared one sheet for all the highlight karo, or that is the final thing. Nice. Thank you so much, Gaurav. And this is all for what all the questions that you have asked. Anything, Gaurav, that you want to add to the country, like add as a contribution to the students? Yeah, so a couple of points which I would like to add. First of all, you know, just give your best. So, I've heard a lot of people say that CA is very difficult. Results are not so much. Right. See, the only point is that results are not in your hand. Right. Exam paper is not in your hand. Right. Valuer rahega, aapke haath mein nahi hai. What's in your hand is efforts. Just right. Focus on your efforts, you know, and rest of the things will be taken care of. Automatically. So just give your best and forget the rest. Right. And have a dream. See, dream is very important. सपना कैसा भी रहेगा, सपना होना चाहिए, लेकिन होना चाहिए. मतलब एटलीस्ट सुबह आप उठ रहे हो तो कुछ पर्पस होना चाहिए. या इट कैन बी एनीथिंग. ड्रीम होना चाहिए. कैन बी एनीथिंग कि मुझे दुनिया घूमनी है, उसके लिए मुझे सीए बनना है. उसके लिए सीए बनना है. इट कैन बी एनीथिंग बट यू शुड हैव अ ड्रीम एंड इट हैज टू बी अ बिग ड्रीम. छोटे सपने मत देखो. अच्छा, एक इसी में एक क्वेश्चन मेरे पास में आता है. जैसे मेरे पास अभी 4 महीने हैं, 4 महीने में क्या होता है, पढ़ते पढ़ते ये चीज़ दिमाग में आती है, यार 4 महीने में मेरा कोर्स कंप्लीट कर पाऊंगा क्या, और सारे सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन हो पाएगी क्या, मैं पास होऊंगा क्या, पेपर डिफिकल्ट आ गया तो क्या होगा, ये जो थॉट्स होते हैं बेसिकली पढ़ते पढ़ते. अच्छा, क्या होता है, जैसे
मैं अकेला ही हूँ रूम में, मेरे स्टडी रूम में मैं अकेला हूँ, तो कहीं ना कहीं से मेरा माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है किसी चीज़ में. yes, तो ये yes. सब चीज़ों को कैसे टैकल करूँ? तो सी मैं क्या करता था, एक सिंपल टेक्निक थी. सो जहाँ पे भी मैं पढ़ता था, सो सपोज यू आर डिस्ट्रैक्टेड, यू विल लुक अप और यू विल लुक देयर, सो पुट अ एरो, फोकस, अच्छा, एरो टुवर्ड्स बुक, बुक, इफ यू आर लुकिंग हियर पुट एन एरो हियर. सिंपल टेक्निक बट इट वर्क्स. वर्क्स लाइक पेपर का बना के रखते, पेपर बना के या फिर पेंसिल से ड्रॉ कर, पेंसिल से ड्रॉ करके रखो, आपका ध्यान ऊपर जाएगा या फिर यहाँ जाएगा, इधर जाएगा, वही चीज डायरेक्ट करेगी आपको कि भाई इधर ही देख. And it works. It works, actually. Yes, works. Yes. So I will suggest everyone to try at least that thing and let me know on WhatsApp that if it is working or not, so that I can convey to Gaurav that yes, lots of people have used this practice and it has actually worked. So thank you so much, Gaurav, for coming here with me and answering to a lot of questions for my students. It will surely add a value to their lives. It's my pleasure. Yeah. Thank you so much, Gaurav. Thank you. Bye.